press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Adda247. Bell icon dabaiye, Adda247 ki sari notifications paiye. Adda247, government job in your pocket. हेलो एंड वेलकम टू द करंट अफेयर्स शो बेस्ड ऑन द हिंदू एंड आई एम कुश पांडे. आपका स्वागत है हमारे आज के खास शो में. तो दोस्तों, बॉयज़ एंड गर्ल्स, फैमिली मेम्बर्स, अ वॉर्म वेलकम टू दिस पर्टिकुलर शो. चलिए शुरू करते हैं. एंड शुरू करने से पहले जो हमारी रीत रही है, लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल फोकस ऑन द मोटिवेशनल कोट ऑफ द डे, जो कि ये रहा अब आपके सामने स्क्रीन पर. Better to die standing than to live on your knees, as per Che Guevara. Che Guevara, who was a revolutionary in Colombia in the Latin American parts, according to him, it's better to die standing than to live on your knees. When we reach the age of 25, 30, 35, then many a times we have this feeling to live life like the life wants us to live. But we have to live life like we want to live. So with this intention, guys, let's start the show. And ab aapko dikha de sabse pehle hamare aaj ke पेज नंबर्स कौन कौन से हैं, जो कि अब आपके सामने स्क्रीन पर आ जाएंगे. एंड हियर आर द पेज नंबर्स ऑफ द डे गाइस. एंड ये रहे आपके सामने द पेज नंबर्स. वी हैव पेज नंबर 5, देन वी हैव पेज नंबर 6, देन वी हैव पेज नंबर 7, देन वी हैव पेज नंबर 10, पेज नंबर 12, 13 वी हैव टू हेडलाइंस, 14, 15, 18 एंड देन वी हैव अदर हेडलाइंस विच आर 18 नंबर. बिकॉज आज हेडलाइंस ज़्यादा हैं तो आज हम क्विज नहीं करेंगे, बट प्रॉमिस गाइज बाई टमोरो, फ्रॉम टमोरो वी विल इंक्लूड द क्विज. सो आई अगेन अपोलोजाइज फॉर नॉट हैविंग द क्विज टूडे, बट वी विल हैव द क्विज टमोरो, बिकॉज इट इज़ अ टीडियस टास्क टू वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड टू इंक्लूड everything. So I'll again apologize, but from tomorrow we will include the quiz as well. So these are the page numbers along with the other headlines. तो चलिए शुरू करते हैं और अब आपको ले चलें सबसे पहले हमारे पेज नंबर पे, क्योंकि वहाँ पर आज दिखाते हैं आपको हमारे आज के न्यूज़ मेकर्स कौन कौन से हैं, जो कि ये रहा अब आपके सामने. We have, first of all, new Army Minister Rathore says the media must self-regulate. There is no need of regulating the media by the government. तो वो खुद से regulate करे, that is the intention given by Mr. Rajyavardhan Singh Rathore, who is the new INB Minister, number one. Number two, Mukul Rohatgi, who is a former, who is a senior lawyer, a very famous lawyer, has been made the eminent jurist in the Lokpal selection panel. There is a particular position in the committee that will decide who the Lokpal will be. That particular position is called as eminent jurist, and for that position the former the famous Supreme Court lawyer Mukul Rohatgi has been appointed as on this position. Then of course about PNB, PNB has a post quarterly loss of a whooping 13,417 crore. That is the loss in the quarter gone by of the Punjab National Bank. And then we have Kuldeep Yadav excels as KKR keeps playoff hopes alive. Now out of these four headlines, only the fourth one is not important. The first, second and third are very important. The first, because we have a new army minister, his name is Rajyavardhan Singh Rathore. Second, because we have a new eminent jurist by the name Mukul Rohatgi. And third, because PNB fraud issue is again in news, and because of the PNB fraud issue they are unable to have a profit. तो वो उनको profit यहाँ पर नहीं हुआ. तो ये तीन चीज़ें आपके सामने दी हुई हैं INB minister के बारे में, मुकुल रोहतगी के बारे में, एंड साथ ही साथ अबाउट द पंजाब नेशनल बैंक. आगे बढ़ें और जल्दी से चलें हमारी आज की फर्स्ट इमेज पर. एंड ये रही आपके सामने द फर्स्ट इमेज. The maps are back, guys. We'll focus on the state of Andhra Pradesh, because Andhra Pradesh has done something for its jails. जो उसके यहाँ prison हैं उसके लिए कुछ किया गया है. कहाँ किया गया है, किया गया आंध्र प्रदेश में. उसको डिस्कस करने से पहले आप देख सकते हैं मैप पे कि आंध्र इज सराउंडेड बाय स्टेट्स लाइक कर्नाटका, देन वी हैव छत्तीसगढ़. सिमिलरली आंध्र प्रदेश हैज़ द सेकेंड लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन आफ्टर गुजरात. द कोस्ट लाइन इज़ अराउंड अप्रॉक्सीमेटली 974 किलोमीटर्स एंड दैट इज़ द कोस्ट लाइन ऑफ आंध्र प्रदेश. सो लेट्स फोकस ऑन दिस हेडलाइन गाइज, जो कि ये रहा आपके सामने. Andhra Pradesh prisons to get digital libraries, that is our first headline.
The prisons department will open 10 such digital libraries in jails across Andhra, and uske saath hi saath they will also open a 30-bed hospital at the Raja Mahindra Varman Central Prison as well. So do cheez karega aapka Andhra Pradesh. Sabse pehle number one ki wo 10 digital libraries ko banayega jails mein, and apart from this it will also set up a 30-bed hospital jo ki aapke samne yahan diya bhi hua. They are also trying to have many innovations in the jails across the states mein kai aur jails mein wo changes lane ki baat kar raha hai. To chaliye ab aapko dikha dein isi ka the Hindu and the static shots, aur sath hi sath hum aapko dikhayenge the static important points for examination specially SBI SSC and UPSC. So let's have the Hindu and the static shots jo ki ye raha ab aapke samne screen par. The prison department will open a 10 digital libraries in jails across Andhra Pradesh. At present, there is a single digital library that is installed in the central prison in Visakhapatnam, which is the largest city of Andhra Pradesh. So, zahir si baat hai, Andhra ki baat kar rahe hain, to khabar to itni thi. पर हम बात करेंगे अबाउट द स्टैटिक पॉइंट्स. फॉर एग्जांपल जो राजधानी है दैट इज़ अमरावती, गवर्नर इज़ ESL नरसिम्हन, जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं भारत के सबसे अमीर मुख्यमंत्री द रिचेस्ट चीफ मिनिस्टर मिस्टर चंद्रबाबू नायडू. ऑफिशियल लैंग्वेज इज़ तेलुगु. द तट रेखा या जो कोस्ट लाइन है वो आपकी है 974 किलोमीटर्स. द डांस इज कुचिपुड़ी. इन टर्म्स ऑफ रिवर्स वी हैव गोदावरी, कृष्णा, पेना, तुंगाभद्रा. इन टर्म्स ऑफ स्टेट एनिमल तो वहाँ का स्टेट एनिमल है वही जिसको सलमान खान पसंद करते हैं बहुत, ब्लैक बक. और जो वहाँ का स्टेट फूड है वो मेरा फेवरेट है, वो है मैंगो. देन वी हैव व्हाई इट इज़ फेमस. इट इज़ फेमस बिकॉज इट इज़ नोन एज द एग बोल ऑफ एशिया. जो एशिया में जो सर्वाधिक एग प्रोडक्शन है उनमें से आंध्र प्रदेश भी आता है. एंड इट इज़ ऑल्सो नोन एज द कोहिनूर ऑफ इंडिया. क्यों ऐसा काइको? बिकॉज इन द गोलकोंडा फोर्ट द कोहिनूर वॉज सेटअप. गोलकोंडा फोर्ट इज़ वेरी फेमस for diamonds like Kohinoor and other very very precious and expensive diamonds. So wahan se wo aaya, isliye Andhra is known as the Kohinoor of India. Similarly, major festivals ki baat kare to Ugadi, which is if I'm correct the new year of the Telugu people, that is Ugadi. And then we have the Ramsar site. What is a Ramsar site? Ek aisi site jo ecological important hai. For example, a site which is a balance between the flora and the fauna, between trees and animals. So ek aisa site wahan par hai, the Koleru Lake, which has been given the Ramsar site. Similarly, agar hum national parks ki baat kare, rashtriya udyan ki baat kare, to we have a very famous national park, only a single one, that is Sri Venkateswara National Park, which is in Andhra Pradesh. In terms of dams, we have two dams on Krishna, that is Sirisalam Nagarjun Sagar, and we have a single famous dam, that is Pulavaram, that is in Godavari. That is on the Godavari River. So these are the points, guys. I hope everyone has understood all these points. And now let's focus on our next image, which is ye rahi ab aapke samne screen par. Again, we have a map, guys, and this headline is mentioned on page number 7. All right, and this headline will focus on the state of Odisha, because in Odisha the chief minister Mr. Naveen Patnaik he will start the Guru Priya bridge, which will be opened the next month. To ye guys screen pe dikha de headline ko. Odisha chief minister Naveen Patnaik will inaugurate the Guru Priya bridge that will serve as the lifeline for the people in the inaccessible area of the Maoist affected Malkangiri district. तो मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में जो ओडिशा के चीफ मिनिस्टर हैं वो लॉन्च करेंगे, इनोग्रेट करेंगे द गुरुप्रिया ब्रिज. एक सवाल आपसे है कि दिस ब्रिज इज़ ऑन विच रिवर? मेरे को इसका आंसर नहीं पता है, आप चेक करिएगा कौन से रिवर पर है, पर ही विल इनोग्रेट द गुरुप्रिया ब्रिज. ऑल राइट, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल दिखा दें इसका इमेज, द मैप, उसको एक बार आप स्टडी कर लीजिएगा. देखिए मैप रीडिंग इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए, बिकॉज अगर मैप आपको आ गए तो आपका एक अफेक्शन बन जाता है विद दैट पर्टिकुलर स्टेट, एंड यू आर ईजी टू मग अप एंड रिलेट टू दैट पर्टिकुलर हेड. फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि उड़ीसा का नेबर्स में वेस्ट बंगाल है, छत्तीसगढ़ है, आंध्रा है. इट लाइज ऑन द बे ऑफ बंगाल साइट, इट इज़ वेरी फेमस फॉर द चिल्का लेक. सो बहुत सारे कारण हैं उड़ीसा के बारे में जानने के लिए. तो चलिए दिखा दें आपको इसी का the Hindu shots for the current affairs and the static awareness shots for the static awareness points.
उड़ीसा चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक साहब विल इनॉग्रेट द गुरुप्रिया ब्रिज, जो कि सर्व करेगा एक लाइफलाइन, मतलब जीवन का एक तरह से जीवन देगा टू द एरिया विच इज़ नॉट एक्सेसिबल टू द मेन लैंड ऑफ उड़ीसा. वो एरिया का नाम है दी मलकनगिरी डिस्ट्रिक्ट, उसको बेसिकली ये एक तरह से हेल्प करेगा. अगर बात करें तो देखो आंसर आ भी गया, लोग कह रहे हैं मे बी महानदी. भैया एक बार चेक कर लो फिर बताना. नाउ लेट्स फोकस ऑन द स्टेट ऑफ उड़ीसा. वेल द कैपिटल इज भुवनेश्वर, द गवर्नर इज मिस्टर श्रीमान सत्यपाल मलिक. देर आर 21 लोकसभा सीट्स एंड द ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ उड़ीसा इज उड़िया. In terms of the dance form, Odissi is the official dance form, or the folk dance or the classical dance of Odissa. In terms of the state animal, sambar ek dish bhi hota hai, very yummy, very tasty, but sambar is also an animal which is in Odissa, and flower is blue water lily, that is the state flower of Odissa. In terms of rivers, there are two rivers, either Mahanadi or Bahmani. These are the two rivers which are prevalent in Odissa. Agar hum GI tag ki baat kare, GI matlab hota hai geographical indication tag, to usme hai coat pad, handloom fabrics, Odissa ikat aur konark stone carvings. Dosto subah subah show hota hai, to main chahta hu jitne bhi log hain, wo chahe neend se jaage hain, bina nahaye show ko dekh rahe hain, bina khaye को देख रहे हैं, चेहरे पे मेरी तरह स्माइल रहती रहे, बिकॉज सुबह की शुरुआत अच्छी होनी चाहिए. दैट शुड बी द फर्स्ट मोस्ट प्रायोरिटी. इन टर्म्स ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज साइट, वी हैव द सन टेम्पल विच इज इन कोनार्क, विच इज अगेन अ वेरी फेमस साइट, जो कि एक विश्व धरोहर है. इन टर्म्स ऑफ रामसार साइट, ऐसा साइट अगेन जो कि इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंट है, वो है भितार कनिका मैंग्रोव फॉरेस्ट या फिर चिल्का लेक, दो वहाँ के रामसार साइट्स हैं. सिमिलरली बात करें नेशनल पार्क्स में, तो वो है भितर कनिका एंड सिमलीपल, ये दो वहाँ के आपके नेशनल पार्क्स हैं जो कि ऑलरेडी स्क्रीन पर आपको दिए हुए हैं. सो गाइज, वी हैव कवर्ड द फर्स्ट टू हेडलाइंस. फर्स्ट हेडलाइन focused on the state of Andhra, the second focused on the state of Odisha. अब आगे बढ़ें और अब आपको ले चलें हमारी नेक्स्ट इमेज पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर. वेल वी हैव अ तमिल नॉवलिस्ट, हिज नेम इज़ बाला कुमारन एंड ही हैज़ बेसिकली पास्ड अवे. इनका नाम बाला कुमारन है, इनका हाल ही में दोस्तों देहांत हो गया है, तो आइए इनकी बात अब आपके सामने कर लेते हैं. हिज नेम इज़ बाला कुमारन गाइस, और ये स्क्रीन पे दिखा दें उसको फिर से, दिया हुआ है आपके सामने. एंड आप देख सकते हैं अक्लेम्ड राइटर बाला कुमारन हुज वर्क्स व लिंक बिटवीन सीरियस एंड पॉपुलिस्ट राइटिंग इन तमिल डाइड ऑन ट्यूजडे. ही क्रिएटेड स्ट्रॉन्ग वुमेन कैरेक्टर्स. बाला कुमारन रोट द डायलॉग्स फॉर मणि रत्नम्स अवार्ड विनिंग फिल्म नयाकन, शंकर जेंटलमैन, कुधालन एंड जीन्स. उसके लिए इन्होंने कई सारे चीज़ें लिखी थी. सो तमिल नॉवलिस्ट हैं, उनका नाम बाला कुमारन है, उनका देहांत हो गया है. ही वॉज एन अक्लेम्ड राइटर एंड ही हैज सेवरल वर्क्स इंक्लूडिंग मणि रत्नम मूवीज एंड ऑल्सो मूवीज ऑफ शंकर. तो रेस्ट इन पीस द ग्रेट नॉवलिस्ट फ्रॉम द स्टेट ऑफ तमिलनाडु. ओके, अब आगे बढ़ते हैं और अब आपको ले चलते हैं हमारी नेक्स्ट इमेज पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर. And this is the headline, guys. Rohatgi joins the Lokpal selection panel. ये headline mentioned है page number, माफ करिएगा, page number 10 पर. Yes, it is mentioned on page number 10. तो इसको भी अगर हम दिखा दें बढ़िया रहेगा. The Lokpal panel has a new eminent jurist. He is a former attorney general and his name is Mukul Rohatgi. तो स्क्रीन पे आप आपके आ जाएगा. फॉर्मर अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी हैज़ बीन अपॉइंटेड एमिनेंट जूरिस्ट इन द हाई प्रोफाइल लोकपाल सिलेक्शन कमिटी लेड बाय द प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ, विच विल सेलेक्ट द कैंडिडेट फॉर द एंटी करप्शन ओम्बुड्समैन और द लोकपाल. तो देखिए, लोकपाल की सिलेक्शन कमिटी है, दैट पर्टिकुलर कमिटी इंक्लूड्स वेरियस मेंबर्स, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर, इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस, इंक्लूड्स वेरियस मेंबर्स. तो इन दैट पर्टिकुलर कमिटी देर इज अ पोजिशन एंड दैट पोजिशन इज कॉल्ड एज the eminent jurist position. उस position पर अब आए हैं हमारे former attorney general, का नाम है मुकुल रोहतगी. well, आप screen पर देख सकते हैं, अटॉर्नी जनरल के वेणुगोपाल इन्फॉर्म्ड अ बेंच बेंच दैट मिस्टर रोहतगी हैज़ बीन अपॉइंटेड एज द न्यू एमिनेंट जूरिस्ट इन द लोकपाल पैनल. जरा वापस स्क्रीन पे आ जाएं. फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, लोकपाल की जब हम बात करते हैं तो हमें याद आते हैं अन्ना हजारे जी. अन्ना हजारे जी वॉज इंस्ट्रूमेंटल इन हैविंग अ लोकपाल बिल कम अप. अ लोकपाल इज एन एंटी करप्शन ऑफिसर विच विल लुक इन टू द करप्शन ऑफेंसेज ऑफ कंपनीज एंड ऑर्गेनाइजेशन.
इन फैक्ट जो गवर्नमेंट्स हैं उनमें भी आपका जो लोकपाल होगा वो चेक करेगा कि क्या गड़बड़ हो रही है, तो उसके लिए ये काम किया गया है. तो द न्यू एमिनेंट जूरिस्ट विच विल सिलेक्ट द लोकपाल इज मिस्टर मुकुल रोहतगी. चलिए स्क्रीन पर दिखा दें आपको इसी का द हिंदू एंड द स्टैटिक शॉर्ट्स, जो कि ये रहा अब आपके सामने. Former Attorney General Mukul Rohatgi has been appointed eminent jurist in the high profile Lokpal selection committee led by the PM. PM led jo committee hai jisme eminent jurist ki position khali hai usko bhara hai by the former Attorney General Shri Mukul Rohatgi ne. Yahan baat kare to this particular committee will shortlist the appointment of the anti corruption officer or the Lokpal. Agar baat kare the selection committee had already an eminent jurist jinka naam tha PP Rao who has sadly passed away, unki jagah inko laya gaya hai. Agar lokpal ki baat karte hain, dekhiye main bar bar bata chuka hu aapko, it is an anti corruption authority. Corruption ke khilaf, matlab ye gabbar hai Akshay Kumar wala. Anti corruption authority aur ombudsman who represents the public interest, public ka interest aayega. To bhago bhago lokpal aaya, aisa ho jayega agar lokpal aayega to. Just kidding. The concept of an ombudsman is borrowed from Sweden. Sweden mein ye pehli baar concept aaya ki ek lokpal ho, ek aisa dabang aadmi ho, he could be old, he could be young, who will be concerned with the corruption cases, not only of the companies but also of the government. Hum sab jante hain ki ab bank mein hota hai lokpal, NBFC mein hota hai lokpal, and now in telecom companies as well we will have a lokpal. So lokpal is of very relevance, it's of very very importance. All right, so let's come back. So guys, we've covered till page number 10. Any doubt up till this particular point, it's most welcome. Please let me know in the comment section. Agar clear hai to bhai like zarur kariyega and smile karte hue is show ko dekhiyega. Aaj mere paas green tea nahi hai to kya hua, aap bilkul is green tea ko peete hue dekh sakte hain. Okay, now let's focus on the next image guys, and ye raha aapke samne. Well, we have Miss Ambika Sharma. She has been appointed as the new head of the USIBC. USIBC is the US India Business Council, and she has been made the head of the USIBC India. तो स्क्रीन पे अब आपके आ जाएगा. द यू एस इंडिया बिजनेस काउंसिल नीम्ड अंबिका शर्मा एज इट्स हेड फॉर इंडिया. मिस शर्मा वॉज डायरेक्टर जनरल फॉर इंटरनेशनल अफेयर्स एट फिकी. तो फिकी में डायरेक्टर जनरल थी इंटरनेशनल अफेयर्स की, एंड नाउ शी विल बी द हेड ऑफ द यू एस आई बी सी, दैट इज़ द यू एस इंडिया बिजनेस काउंसिल. तो चलिए अब आपको दिखा दें इसी के बारे में द हिंदू एंड स्टैटिक शॉर्ट्स अपार्ट फ्रॉम द अदर थिंग एल्स. ये रहा अब आपके सामने स्क्रीन पर. The US India Business Council USIBC has named Ambika Sharma as its head for India. Ms. Sharma was Director General of National Affairs at FICCI, that stands for Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. Agar hum baat kare USIBC ki, to the first point, the first thing that comes to our mind is when it was formed. It was formed in the year 1975 mein ye aapka bana. Sawal dusra aayega, the second question, what is it? Pehla aaya when, second aaya what. Well, the answer for what is, it is a business advocacy organization, it is a business suggestive organization which will help to have better connections between companies of India and US. India US pe jo investments hain, India US mein jo aapka ek business hai, to improve that business jo kaam kiya jata hai uska naam hai USIBC. Headquarters ki baat kare to Washington DC headquarter hai USIBC ka, aur jo key people hain unke naam hai Nisha Desai Biswal. She is the head of the USIBC International, and for India we have Miss Ambika Sharma. Let's come back to the screen guys. So we've covered till page number 12, and I hope everyone has liked the video and everyone is liking the show as well. Aage badhe और आपको ले चलें हमारी नेक्स्ट इमेज पर, जो कि ये रही. इस पे हम डिस्कस ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि इसमें एक ही टर्म इम्पॉर्टेंट है. बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन द प्राइजेस ऑफ क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल में प्राइस की इंक्रीज की वजह से जो ट्रेड घाटा है, द ट्रेड डेफिसिट गाइस हैज़ इंक्रीज टू 13.7 बिलियन US डॉलर्स. वो जो आपका घाटा है वह पहुंच गया है 13.7 बिलियन US डॉलर्स का. ऑल राइट, लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन गाइस. नाउ वी डिस्कस दिस सेवरल टाइम्स, सो आई विल जस्ट वर्बली डिस्कस वॉट इट इज़ ऑल अबाउट. नाउ इंटरनेशनल ट्रेड हैज़ टू कॉम्पोनेंट्स. अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है उसके दो कंपोनेंट्स हैं, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज और इंपोर्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, आयात
or Niryat. If export and import have a difference, this difference is called as a balance of trade. I'll again repeat, guys. If the export and import of goods and services of a particular country have a deficit, it is called as a trade difference. Now, if export is higher and import is lower, it means trade surplus. If export is lesser and import is higher, it means trade deficit. And if import is equal to export, it means balance trade. तो देखिए तीन चीज़ें हैं. सबसे पहला difference में अगर export ज़्यादा है, import कम है, तो trade surplus. Export कम है, import ज़्यादा है, तो trade deficit. और अगर बराबर है, तो वो आपका है. That is basically balance trade. All right. So एक सवाल आ रहा है अक्षय जी का. देना बैंक का कैप्सूल बिल्कुल हम आपको आज अपडेट कर देंगे कि वो कैप्सूल कब तक आएगा. परेशान ना रहिएगा. All right, so this is basically trade deficit. So trade deficit aapka hai, that has increased to 13.7 billion US dollars. That is the amount. Let's proceed now to the next image, jo ki ye rahi hai aapke samne. Allahabad Bank CEO divested of PAS. Very, very, very important headline, guys, because it is a shocker. It is something which was unexpected. The Allahabad Bank CEO, Mrs. Usha Ananta Subramaniam, she was in fact the MD CEO of PNB before being appointed as the CEO of Allahabad Bank, has been devoid of any powers. Unki powers ko unse le liya gaya hai because she was named in the Nirav Modi FIR. Aur ye jo khabar hai, it is mentioned on page number 13. To ye ab aapke samne screen par aa jayega. State-run lender Allahabad Bank has decided to relieve its managing director and chief executive officer Usha Ananta Subramaniam of her powers after she was named in the first information report by the Central Bureau of Investigation in the 13,800 crore Nirav Modi scam that defrauded Punjab National Bank. So, दोस्तों यहाँ पर बात समझे बहुत ध्यान से कि Allahabad Bank की जो वर्तमान MD CEO हैं, she was the MD CEO of PNB and उससे पहले वो BNB की MDCO थी. उनके बारे में कहा गया है कि her powers have now been taken off. अब she will not be actively involved in the business of Allahabad Bank. Allahabad Bank's headquarters are in Kolkata and was established in the year 1865. And वो उनसे सारी powers ली गई हैं. Apart from this, there are other members as well जिनको कि इनसे निकाल दें. For example, executive directors KV Brahmaji and Sanjeev Sharan, इनको भी हटा दिया गया है from, इनको भी name किया गया है in the charge sheet and उनकी powers को भी हटा दिया गया है जिनका नाम है KV Brahmani and Sanjeev Sharan. ये भी लोग अब हट गए हैं. तो let's come back to the screen, guys. A big, big headline. Usha Ananta Subramaniam, Mrs. Usha Ananta Subramaniam has been divested of powers. मतलब ये कि अब वो बिना पावर की रानी हैं एंड अब उनकी जगह रिप्लेसमेंट की बात भी अलाहाबाद बैंक ने सरकार से कर दी है. नाउ इट मतलब एक मूवी थी गंगा जल, ये तो होना ही था. मतलब वही याद आता है मेरे को बिकॉज येस एलिजेडली शी वॉज इन्वॉल्व एंड लेट सी वॉट हैपन्स. बट अंडरस्टैंड गाइज, द PNB फ्रॉड इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर एग्जामिनेशन. सो यू हैव टू गो थ्रू वॉट इज़ अ PNB फ्रॉड, वॉट इज़ अ LOU, वॉट इज़ अ LOC, वॉट इज़ अ बायस क्रेडिट, वॉट इज स्विफ्ट, वॉट इज CBS, वॉट इज CBS एंड स्विफ्ट लिंकेज. ये सब एग्जाम में आएगा, 100% आएगा. तो PNB फ्रॉड अपने आप में ही इम्पॉर्टेंट है. ओके, लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन गाइस. पैशन एंटरप्रेन्योर, 869 में HSBC आया था, 65 में आपका अलाहाबाद बैंक आया था. ओके, लेट्स कम टू द नेक्स्ट इमेज गाइस. एंड ये रहा आपके सामने MSCI इंडिया इंडेक्स टू ऐड 4 फर्म्स. भारत में एक इंडेक्स है, उसका नाम है MSCI इंडेक्स. दैट इज एन इंडेक्स फॉर्म्ड बाय मॉर्गन स्टैनली. दैट इंडेक्स विल इंक्लूड नाउ 4 मोर कंपनीज जिनके नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट्स, बायोकॉन, HDFC Standard Life and Interglobe Aviation, which is the owner company of Indigo Airlines. तो देखिए ये चार कंपनीज, इसको ज़रा और जूम कर दें अच्छे से. तो ये चार कंपनीज हैं, उनको ऐड किया गया है इन द MSCI इंडिया इंडेक्स. बेसिकली इट इज़ एन इंडेक्स विच इज़ सिमिलर टू द सेंसेक्स, बट इट इज़ डिफरेंट. इट इज़ ओन्ड बाय मॉर्गन स्टैनली एंड उनमें ये चार कंपनीज को भी अब ऐड कर दिया गया है. तो चलिए अब आपको दिखा दें इसी का द हिंदू एंड द स्टैटिक शॉर्ट्स, जो कि ये रहा अब आपके सामने स्क्रीन पर.
दिखाते नेक्स्ट ग्राफिक जहाँ पर कि इमेज दिखाया, देखिए दिया हुआ है कि MSCI बेसिकली इज सेटअप बाय, मार्क कर दीजिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है, मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल, इसने सेटअप किया, ये पहला लाइन है. एंड बेसिकली दे सेटअप मैनी ग्लोबल इंडाइसिस, मैनी ग्लोबल इंडेक्सेस, जिनमें जो आपका MSCI है वो इंडिया का इंडेक्स है. MSCI इंडिया की बात करें तो इट इज़ सिमिलर टू अ सेंसेक्स, जिसमें कि आपकी जो कंपनीज हैं उनको एडअप किया जाता है, मच लाइक सेंसेक्स इन विच वी हैव लिस्टिंग ऑफ कंपनीज. सिमिलरली इन द MSCI इंडिया इंडेक्स एज वेल, वहाँ पर भी कंपनीज को ऐड किया जाता है. ज़रा वापस स्क्रीन पे आ जाएं, जूम करने लायक नहीं था, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे वर्ड्स को, सिलेबल्स को सुनिए. MSCI बेसिकली इज़ एन इंडेक्स जिसको सेटअप किया है मॉर्गन स्टैनली ने. इट इज़ सिमिलर टू अ सेंसेक्स, जैसे कि सेंसेक्स में यू हैव अ लिस्टिंग ऑफ 30 कंपनीज, वैसे ही MSCI में भी आपको करीब 30-40 कंपनीज को लिस्ट किया जाता है. उस लिस्टिंग का मकसद होता है टू टेल व्हाट देयर एक्चुअल वैल्यू इज़. सो आपका अगर आपको याद रखना है, आप याद रखिएगा, MSCI स्टैंड फॉर मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल विच हैज़ इंक्लूडेड नाउ 4 कंपनीज. मंजीता एंडो, मेरा बेसिकली बोलने का, अगर बोलता हूँ बहुत हूँ तो बोलने दीजिए, वो मेरा तरीका है, मेरा एक तरीका है एंड आपका तरीका भी हो सकता है, सो डू नॉट माइंड दैट. ऑल राइट, सो MSCI स्टैंड फॉर मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंडिया, कैपिटल इंटरनेशनल, जिसने कि इस इंडेक्स को बनाया है. ओके, आगे बढ़े और अब आपको ले चलें हमारी नेक्स्ट इमेज पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर. वेल, शशांक मनोहर जी जो हैं वो ICC के चेयरमैन बने रहेंगे. ही हैज़ बीन री इलेक्टेड, इसको मार्क कर देना, फॉर अ टर्म ऑफ अनदर 2 ईयर्स. सो ही हैज़ बीन मेड द नेशनल क्रिकेट काउंसिल्स चेयरमैन एंड वो आने वाले 2 साल तक भी वो चेयरमैन बने रहेंगे, जो कि आपके सामने स्क्रीन पर दिया भी हुआ है. अगर हम ICC की बात करें तो ICC का फॉर्मेशन है 1909 में. हेडक्वार्टर्स ऑफ ICC इज़ इन दुबई. There are 104 members in ICC and the president of ICC is Zahir Abbas. The chairman is Mr. Shashank Manohar. The CEO of ICC is Mr. David Richardson and it is the international governing body of cricket. तो मैंने आपको दोस्तों यहाँ पर दे दिया है, ये 5 points हैं जो कि important हैं इस खबर से लिहाज से. So the re-elected chairman of ICC is Mr. Shashank Manohar. चलिए आगे बढ़ें और अब आपको ले चलें हमारी नेक्स्ट इमेज पर. आई होप जो आज का शो है उसका स्पीड आपको सही लग रहा होगा, बिकॉज गाइज वी नीड टू बी वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट एवरी हेडलाइन एंड आई ट्राई टू डिस्कस ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर हेडलाइन. सो आई होप आई एम एबल टू अचीव माई इंटेंट दैट पूरी खबर के बारे में मैं आपको जानकारी दे पा रहा हूँ. अगर दे पा रहा हूँ तो एक बार लिख दीजिएगा येस सर, येस सर, येस सर. और अगर दे पा रहा हूँ तो भाई दोस्तों लाइक कर देना. चलिए तो ले चलें आपको अगली इमेज पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर. ऑथर एंड जर्नलिस्ट टॉम वुल्फ हैज़ पास्ड अवे एट द एज ऑफ 87. 87 ईयर्स की एज में ऑथर जर्नलिस्ट हैं, उनका नाम है टॉम वुल्फ. ही हैज़ बेसिकली पास्ड अवे. और ये जो खबर मेंशन दोस्तों है, ये खबर मेंशन है ऑन पेज नंबर 18. इनका नाम है टॉम वुल्फ. ही वॉज अ जर्नलिस्ट, नॉवलिस्ट एंड ही हैज़ रिटन वेरियस बुक्स. फॉर एग्जाम्पल हिज फेमस बुक्स आर द कैंडी कलर्ड टैंजरीना फ्लेक, सिमिलरली द राइट स्टफ. ये सब उनके फेमस आर्टिस्ट थे एंड उनके फेमस वर्क्स हैं जो कि दिया हुआ है. एंड इनका देहांत 87 ईयर्स की एज में हो गया. तो दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि वी हैड अ फेमस जर्नलिस्ट बाय द नेम टॉम वुल्फ, हु हैज़ बेसिकली नाउ पास्ड अवे. हिज एज बेसिकली ही वॉज 87 ईयर्स ऑफ एज एंड उनका देहांत यहाँ पर हो गया है. तो आई होप वी कवर्ड ऑल द हेडलाइंस इन द फर्स्ट 30 मिनट्स ऑफ द शो. एंड नाउ इट इज़ द टाइम फॉर आर अदर हेडलाइंस सेगमेंट. सो आई होप everyone इज़ रेडी फॉर द अदर हेडलाइंस गाइज. एंड ये रहा आपके सामने द फर्स्ट हेडलाइन. देखो दोस्त, बात समझना, अगर जितनी हेडलाइंस रहेंगी सब कुछ पढ़ाऊंगा मैं आपको, पर अगर ज़्यादा बनाने कहोगे तो मैं बना नहीं पाऊंगा. ना मैं मुर्गी हूँ और ना ही मुझे एक शौक है अंडे देने का. सो अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट. सो द हेडलाइंस विच आर ऑफ रिलेवेंस, ओनली दोज हेडलाइंस विल बी डिस्कस्ड. एंड अगर एक हेडलाइन में कुछ भी मैटर का होगा मैं डिस्कस करूंगा. ऑल राइट, सो दिखा दें आपको नाउ द अदर हेडलाइन सेगमेंट. एंड हियर वी हैव द फर्स्ट हेडलाइन. द फोर्थ मीटिंग ऑफ सावन वॉज हेल्ड इन कोलकाता, इंडिया. नाउ वॉट इज सावन गाइज? सावन स्टैंड फॉर साउथ एशिया वाइल्ड लाइफ एनफोर्समेंट नेटवर्क.
This is an intergovernmental body which is focused on wildlife law. ये wildlife law को enforce करती है और इसका जो fourth meeting था वो आपका हुआ in Kolkata. Now this particular organization agency consists of 8 South Asian countries जिनके नाम है अफगानिस्तान या फिर जैसा US कहता है अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड मालदीव्स. तो अलग एंड पीड ये 8 कंट्रीज़ हैं जो कि इस सावन का पार्ट हैं जो कि आपके सामने दिया हुआ है. फिर बात करते हैं अबाउट इंडिया. इंडिया डेडिकेटेड इन्वेस्टमेंट फंड इट हैज़ बीन सेटअप बाय चाइना. मतलब चीन ने भी मान लिया है कि हम तो हैं अच्छे पर हमसे भी कोई अच्छा अगर हो सकता है तो इंडिया है. सो फॉर इंडिया दे हैव स्टार्टेड एन इंडिया डेडिकेटेड इन्वेस्टमेंट फंड एंड द बैंक विच हैज स्टार्टेड दिस फंड उस बैंक का नाम है द इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्शियल बैंक ऑफ चाइना दैट इज़ ICBC जिसने इसको शुरू किया है. नंबर वन. नंबर टू दिस बैंक हैज़ नेम्ड दिस फंड. इसको मार्क कर दीजिएगा. द नेम ऑफ दिस इंडिया डेडिकेटेड फंड इज़ इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बैंक क्रेडिट स्विस इंडिया मार्केट फंड. दैट इज़ द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर फंड जो कि आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है. सिमिलरली बात करें तो ICBC इज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इन टर्म्स ऑफ असेट साइज. इसका जो असेट साइज है वो करीब 3.6 ट्रिलियन डॉलर्स का है. तो देखिए दो चीज़ समझ में आई आपको दोस्तों. बच्चों बोलना मुझे पसंद नहीं बिकॉज मैं भी खुद भी एक बच्चा हूँ तो मैं आपको बच्चों क्या बोलूँ. तो दोस्तों ICBC जो कि दुनिया की सबसे बड़ी असेट साइज में बैंक है उसने लॉन्च किया है द इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बैंक क्रेडिट स्विस इंडिया मार्केट फंड फॉर इंडियन इन्वेस्टमेंट. ऑल राइट लेट्स फोकस नाउ ऑन द नेक्स्ट हेडलाइन जो कि ये रही अब आपके सामने. दिखा दें नेक्स्ट हेडलाइन को. आज हाँ द फर्स्ट ऑल वुमन पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र हैज स्टार्टेड इन फगवाड़ा पंजाब. Now this particular post office was inaugurated by Kendriya Mantri Vijay Sampla and this is basically an initiative by the Ministry of External Affairs of India and also by Department of Post. और जो पहला all women post office passport केंद्र या जो पहला post office passport केंद्र था that was set up in Mysuru in Karnataka on January 25, 2017. So वैसे तो सबसे पहला जो आपका passport सेवा केंद्र था वो start हुआ आपका in Mysuru but the first ever all women post office सेवा केंद्र जो वो आपका start हुआ है in Fagwada पंजाब. फिर बात करते हैं बिंदेश्वर पाठक की एंड आई होप मैनी ऑफ यू मस्ट बी नोइंग और मैनी ऑफ यू मस्ट बी यूटिलाइजिंग हिज वंडर दैट इज़ सुलभ शौचालय. दिल्ली में तो बहुत सारा है हर मेट्रो पर इन्हीं का सुलभ शौचालय है. सो अकॉर्डिंग टू द निकेई कंपनी दे हैव अवॉर्डेड द निकेई एशिया प्राइज टू मिस्टर श्री श्रीमान बिंदेश्वर पाठक. उनको उन्होंने निकेई एशिया प्राइज से नवाजा है एंड दिस प्राइज वाज स्टार्ट इन द ईयर 1996. इससे ऑनर किया जाता है एशिया में लोगों को ऐसे लोगों को जो कई एरियाज में काम करते हैं जैसे कि इकोनॉमिक, बिजनेस, इनोवेशन साइंस, टेक्नोलॉजी, एनवायरमेंट एंड कल्चर कम्युनिटी. तो इन सारे एरियाज में जो काम करते हैं उनके साथ हैं. तो मित्रों ये हेडलाइन देख लेना. आई एम वेरी पैथेटिक. सौरभ सर डज इट बेटर बट स्टिल निकेई एशिया प्राइज हैज बीन वन बाय मिस्टर बिंदेश्वर पाठक. आगे बढ़ें और अब आपको ले चलें हमारी नेक्स्ट हेडलाइन पर. स्किल डेवलपमेंट सेंटर इज़ इन हैदराबाद. अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम दैट इज़ UNDP वो शुरू कर रहे हैं एक स्किल डेवलपमेंट सेंटर जिसको शुरू किया जाएगा इन हैदराबाद. अब सवाल ये उठेगा दे विल बी अ क्वेश्चन दैट फॉर विच पर्टिकुलर इनिशिएटिव या किस लिए ये कर रहे हैं. दे आर स्टार्टिंग दिस अप मार्क करिएगा इसको फॉर भरोसा. अब भरोसा क्या है. भरोसा एक इंटीग्रेटेड सपोर्ट सेंटर है फॉर एनी वुमन इन डिस्ट्रेस और चिल्ड्रन इन हैदराबाद. अगर कोई महिला परेशान है, बच्चा परेशान है, चाहे लोगों से चाहे किसी वजह से, ही और शी कैन अप्रोच दिस ऑर्गेनाइजेशन दिस पर्टिकुलर सेंटर कॉल्ड एज भरोसा जिसके लिए दे हैव स्टार्टेड अ स्किल डेवलपमेंट सेंटर बाय द UNDP इन हैदराबाद. ऑल राइट फिर बात करते हैं अबाउट इंडिया. अकॉर्डिंग टू नमूरा in the first half that is January to March the first quarter India GDP will grow at 7.7%. तो जो भारत का GDP है वो आपका 7.7% से ग्रो करेगा इन द फर्स्ट क्वार्टर दैट इज इन द ईयर जनवरी टू मार्च. अच्छा तो ये चीज़ एक बार देख लीजिएगा. आगे बढ़ें नेक्स्ट हेडलाइन पर. तब तो दोस्तों अगर शो पसंद आ रहा है बिल्कुल शो को लगातार लाइक करते जाइएगा ताकि मैं समझ पाऊँ कि यू ऑल आर लविंग द शो. ऑल राइट
Then the World Health Organization, it has started a plan, and that plan is called as replace. अब सवाल ये उठेगा कि सर replace क्या होता है? रिप्लेस करना है हमें दुनिया भर में दी इंडस्ट्रियली प्रोड्यूस्ड आर्टिफिशियल ट्रांस फैट्स को. सो WHO हैज़ इंट्रोड्यूस्ड अ प्लान कॉल्ड एज रिप्लेस, एंड अंडर द रिप्लेस प्रोग्राम दे विल रिप्लेस दी आर्टिफिशियल ट्रांस फैट्स विच आर फाउंड इन इंडस्ट्रियल गुड्स फ्रॉम ग्लोबल फूड सप्लाई बाई 2023 तक. जो एक ट्रांस फैट का सेगमेंट है हमारे खाने में, स्पेशली जो पैकेज्ड खाना है, स्पेशली जो आपका मैगी है, स्पेशली जो आपका जो पास्ता है, जो आपका वर्मिसली है, उन सब में जो ट्रांसफैट है उसको हटाने की बात की गई है बाय 2023. रिप्लेस पैकेज इज द वेरी फर्स्ट टाइम WHO इज ट्राइंग टू डू समथिंग टू एलिमिनेट समथिंग अपार्ट फ्रॉम द एलिमिनेशन ऑफ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज. उसके अलावा ऐसी पहली बार पहल है कि सरकार कुछ ऐसा कर रही है, WHO कुछ ऐसा कर रही है कि दे आर ट्राइंग टू एलिमिनेट समथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम द नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस. बैरी झा, मेरे को रिप्लेस का फुल फॉर्म नहीं मिला, पर अगर किसी को मिल जाए सो येस यू कैन सर्च फॉर वॉट कुड बी द पॉसिबल फुल फॉर्म ऑफ रिप्लेस. एंड फिर आते हैं हमारी आखिरी खबर दोस्तों, एंड सफर कब कट गया 45 मिनट्स का पता नहीं चला, बट आई होप एवरीवन एंजॉय द शो. सो स्वरा माउली अवार्ड हैज बीन गिवन टू स्वर सामग्री लता मंगेशकर. शी वॉज ऑनर्ड बाय स्पिरिचुअल गुरु विद्या नरसिम्हा भारती स्वामी, एंड ये दूसरी बार है जब उनको ये जो स्वरा माउली अवार्ड है ये दिया गया है. तो स्वरा माउली अवार्ड हैज़ बीन गिवन बाय मिस लता मंगेशकर, जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. ओके, एक सवाल यहाँ पर आ लवली यादव का. यस लवली, डेनमार्क इज़ द फर्स्ट कंट्री टू हैव अडॉप्टेड रिप्लेस प्लान. ऑल राइट, थैंक यू सो मच लवली फॉर दी एडिशन ऑफ हेडलाइन, थैंक यू सो मच फॉर दैट. ऑल राइट, अब आपको ले चलें हमारी लास्ट इमेज पर. एंड उससे पहले दोस्तों, वी आर हैविंग ऑनलाइन बैचेस फॉर SBI प्री, फॉर SBI PO प्री एंड मेंस, एंड ऑल्सो फॉर द रीजनिंग एंड SSC बैचेस. तो अगर आप चाहते हैं टू एनरोल इन द रीजनिंग स्पेशल, इन द SBI PO प्री, और इन द बैंक रीजनिंग, यू कैन कॉल.